अभी तो नहीं नहीं यार तो जाएगा अभी वो है बंदे अभी मैंने गए जाओ छोटा बेबी है शादी गणेश कहाँ था दिया पेंसिल को निकाल दिया पेंसिल ऑफलाइन था उसको निकाल दिया पेंसिल को ऑफलाइन था वो था ही नहीं भाई पीक पे आ रहे बंदे आराम से उतरो साले तो गन मिल गई मुझे कुछ निकला था ही आप ऊपर आओ और गन है M10 ये लो मैं दे रहा हूँ एमओ भी है ले लो एक बंदे को हवा में मैंने बहुत डैमेज दिया सफल करने यार दो लाइन इस गन से मारूंगा मैं यार हटिया मैं बंदे को मारने जा रहा हूँ दो बंदे ऊपर भी पहला किल कर लिया नहीं है यहाँ पर ऐसा पार्टनर है इसी घर में कितना होता है बड़े कुछ मिशन है बड़ी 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 पीछे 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 बस डैमेज तो मेरा ही है ना कुछ डैमेज मुझे मेरा भी है ऐसा नहीं है कोई भी डंगी गन नहीं है इतने बंदे आए यहाँ पर इस बंदे के पास होगा क्या पता पीछे से जल्दी
बंदे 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 वो जगह हाँ अरे दीदी इधर भाई दीदी यार मैं लोग हो गया यार क्यों कर रहे मेरे साथ दो बंदे ऊपर मैं मर गया जल्दी कर बोलो यार मुझो जल्दी यार मुझो यार मुझो मैं कहाँ से दूँ हम तो रो ये मेरे पास दूँ लगे हम तो रो भाई संभाल कर क्या कर रहे हैं तो भाई गिरावट भाई यार मेरे पास एक भी गोली नहीं है यार प्लीज एमो दे दो थोड़ा ये वाला नहीं मेरे पास एमो नहीं था कह रहा हूँ यार एमो नहीं था लूट लो पहले मैं लूट लो कभी नहीं है मेरे पास ईयर रिमूव है बहुत कुछ कुछ देखो शॉर्ट को कर लो अभी तो फिलहाल जल्दी M10 14 भेज दो एक मिनट ना फेमस ये मैंने मारा बंदे को मेरा लूट वो और उसका सारा एम फेंको दो एम